بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم الصحاب پیغمبر دے رب شان ودائے نے اصحاب پیغمبر دے رب شان ودائے نے رضی اللہ عنہم دے رب تاج پوائے نے اصحاب پیغمبر دے اور اس در تے صدیقا کے آقا تو ہے جند واری ہجرت والی رات اس نے آقا دن بھائی یاری آقا دن بھائی یاری اس بار نبوت دے اس بھار نبوت دے کندھیاں تے اٹھائے نے اصحاب پیغمبر دے رب شان ودائے نے رضی اللہ عنہم دے صدق اللہ العظیم ہر قسم دی حمد و ثنا کبریائی بڑائی تعریفات بزرگی دستگیری مشکل کشائی حاجت روائی اللہ وحدہ لا شریک دی ذات واسطے ہے جو اللہ کل کائنات دا خالق و مالک ہے غوث اعظم لجپال کرنے بھرنے والی ذات صرف اور صرف اللہ دی ذات ہے آج ماشاءاللہ چھوٹے مانا والا دے اندر ایک عظیم و شان فقید المثال گلدستہ خطباء اہل حدیث پاکستان دے زیر اہتمام الحمدللہ آج دی کانفرنس جاری و ساری ہے میرے تو پہلے ماشاءاللہ اپنے اپنے اوقات اندر اور اپنے اپنے انداز اندر خطباء نے خطابات فرمائے لی میرے تو بعد بھی انشاءاللہ تا دیر سلسلہ جاری و ساری رہے گا میرے ذمے عنوان لگایا گیا ہے اللہ دے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دے ایک صحابی سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ میرے محترم بھائیوں یہ بڑے معروف صحابی نے انہاں دا دور جاہلیت اندر نام سی عبد الشمس جب ایمان لے کے آئے مسلمان بنے تو انہاں دے نام دی سلیکشن آمینہ دلال نے کیتی ہے اللہ دے پیغمبر نے انہاں دا نام دور جاہلیت والا عبد الشمس ختم کر دیتا اس جگہ تے آمینہ دے لال نے جو نیا نام رکھیا اور بڑا ہی پیارا نام رکھیا او نام ہے عبد الرحمن کہو رضی اللہ تعالی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ دے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے انہاں دا نام عبد الرحمن رکھ دیتا اور انہاں دی جڑی کنیت ہے او بڑی معروف ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ میرے محترم بھائیو نبی پاک دے ڈیڑھ لکھ یا سوا لکھ یا ایک لکھ انتی ہزار جتنے بھی نے بہرحال اللہ دے پیغمبر دے یار سارے نبی پاک دے صحابہ چو نبی پاک سلم دا اے تن تنہا صحابی او ہے جنہیں نبی پاک سلم دی دہلیز دے اپنی ساری زندگی گزار دیتی یہ صحابی ہے جڑا نبی پاک دی زبان مبارکہ چو گلہ سندا اور آگے امت دی طرف ٹرانسفر کر دیندا میرے محترم بھائیو پوچھن والے نے پوچھیا سی ابو ہریرہ نو اور یار ابو ہریرہ جدو بھی تینو ویکھی تو نبی دے دروازے تے بیٹھا رہنا ہے تے صحابی نے اگوں جواب بڑا پیارا دیتا فرمایا یار تواڈے کاروبار تانوں مبارک ہون میرا سب تو بڑا ای کاروبار ہے کہ میں اللہ دے پیغمبر دیاں گلاں سننا تے آگے امت نو فری دے اندر دے دینا وا میرے محترم
भाइयों 5000 तो ज्यादा इस नबी दे यार ने नबी दियां अहदीसा पूरी उम्मत तक पहुंचाईया। अल्लाह दी कसम ए सहाबी नु रजी अल्लाह तआला अनहु नु सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अनहु बड़ी मुहब्बत दी निगाह नाल देखदे सन और सैयदना उमर ही फरमांदे ने कहंदे ने जद भी नबी पाक ने सैयदना अबू हुरैरा वल वेख्या है ते नबी पाक दे चेहरे ते हमेशा ही मुस्कुराहट नाल देखिए नबी पाक मुस्कुराया करदे सन। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अनहु नु वेख के जद भी नबी पाक दी नजर जांदी अल्लाह दे नबी देखदे भी मुहब्बत नाल और नबी दे चेहरे ते तबस्सुम आ जांदा ओए नबी दे चेहरे ते मुस्कुराहट आ जांदी। इतना अजीम सहाबी गौर करना ये कौन सहाबी है और कुरान पता है इन्हां दे बारे च की कह रहा है तवज्जो करना इमाम कायनात जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सारे पढ़ो दुरूद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दे सीनाए पाक ते अल्लाह ने कुरान नाजिल फरमाया है खालिक़े कायनात ने फरमाया मेरे प्यारे जिब्राईल आरज़ की या रब्बे जलील फरमाया मेरा कुरान मेरे पैगंबर दे पाक सीने ते जा करके नाजिल फरमा देंगे मालिक़े कायनात ने फरमाया उलाम अल्लाह ताला ने फरमाया कायनात लोगों नबी पाक दे यारो यार ने जिन्हां नूं अल्लाह ने आजमाया इम्तिहान लिया है और सारी कामयाब निकलाए कामरान निकलाए है कि अल्लाह दा कुरान एक होर जगह दे है बड़े मुहब्बत दे नाल ऐलान करदा है। अल्लाह ताला ने फरमाया फइन आमनु बिमिस्लिमा आमंतुम बिही है फकद हिदो है फरमाया कायनात लोगों ए ओ लोग ने जेड़े ईमान अंदर सब तो पहले आए है ईमान वाली जमात नबी दे यारां दी जमात है अहले ईमान दी जमात है नबी दे यारां दी जमात है इस उम्मत दे पहले मुसलमान है नबी दे यार ने है इस उम्मत दे पहले मोमिनीन है नबी दे असहाब ने है आ यारो जन्नत दे शहजादे है अल्लाह दे पैगंबर दे असहाब ने है ते हर सहाबी दी खुशबू अलग है हर सहाबी दा मकाम अलग है ते सैयदना अबू हुरैरा दी गल आई ते करिए ए कौन है मेरे पैगंबर दा यार एक दिन बड़ा परेशान है असहाबे सुफा दे अंदर है ए पहला स्टूडेंट मेरे पैगंबर दा है मस्जिद नबी दे अंदर एक जगह है जिते यतीम है मिस्कीन है गरीब है जिन्ना दे कोल कारी कोई नहीं है जिन्ना दा कोई अगा पीछे कोई नहीं है और बेचारे गरीब अल्लाह दे पैगंबर दे असहाब है दूर दराज सफर करके आए हैं असहाबे सुफा के अंदर शामिल होए हैं असहाबे सुफा का पहला स्टूडेंट है जिंदा नाम अबू हुरैरा है रजी अल्लाह और बड़ा ज़हीन सहाबी है बड़ा काबिल सहाबी है हमेशा नबी दियां गल्लां सुनदा ते फौरन हिफ्ज़ कर लैंदा है नबी दियां गल्लां सुनदा है ते फौरन याद कर लैंदा दिल अंदर जगह देंदा है तवज्जो करना गौर करना है किसी सहाबी का खाना किसी के घरों आ रहा है ते कदी भुख दी वजह नाल कमर झुक गई है सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला नु दी है ते इंतहाई परेशानी दे आलम अंदर है कायनात दे लोग मदीने चौक अंदर निकल आए हैं मेरे पैगंबर दा यार उते खड़ा है इस इंतजार अंदर है कोई आए ते मैं मसला पूछा मैं हो सकता मेरा मसला भूख वाला भी हल हो जाएगा। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नु आए ने ना है ते सैयदना अबू हुरैरा ने मसला पूछया है पर मैं प्यारे उमर जी मैं एक मसला पूछना चाहता है। सैयदना उमर बड़ी जल्दी दे अंदर ने अबू हुरैरा दा मसला सुनया जवाब दिता टुर गए ने ते थोड़ी देर बाद सही
सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला नु आए ने उन्होंने वेख्या अबू हुरैरा परेशान है ते हजरत अबू हुरैरा ने मसला पूछा सैयदना सिद्दीक अकबर ने मसले का जवाब दिता ते टर गए ते हजरत अबू हुरैरा फरमांदे ने मसला ते हल हो गया पर मेरी भुख का मसला ना हल होया है जेड़ा मसला दरियाफत करना चाहना जेड़े मसले की हकीकत अंदर जाना चाहना है वह मसला हजे बरकरार है थोड़ी जी देर गुजरी है हजरत अबू हुरैरा ने वेख्या है एक जात आ रही है एक शख्सियत कौन है आमिना दलाल है कौन है नबियां दा सरदार है कौन है वजूहात चेहरे वाला है कौन है अलम नशरात सीने वाला है कौन है जेड़ा आसमाना वल उंगली करेगा अल्लाह जन्नत दे दो टुकड़े कर देंदा है कौन है जिंदे सीने ते अल्लाह ने कुरान उतारिया कौन है जिंदे इशारे ते अल्लाह जन्नत खोलेगा कौन है जेड़ा अपनी उम्मत दी बख्शिश करवा के रब दी जन्नत दा हकदार बना देगा आमिना दे लाल आएगा ते सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु बड़े परेशान ने ते कहंदे ने अल्लाह दे नबी जी मैं एक मसला पूछना चाहना है अल्लाह दे नबी ने पूछा हाँ यार की मसला है सैयदना अबू हुरैरा ने मसला पूछा ते अल्लाह दे नबी ने कलाई तू पकड़ लिया फरमाया यार मैं मुहम्मद तेरा मसला समझ गया वांग आ मेरे नाल यार मैं तेनू खाना खिलाना है तेरे चेहरे ते उदासी है तेरा जिस्म कमजोर कमजोर लग रहा है ते तेरी कमर सीधी नजर नहीं आ रही मेनू पता तू बड़ा परेशान है आमिना दिलाल तवज्जो मेरे वल करना आमिना दिलाल अलैहि सलातु सलाम इंज करके सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला नूं अपने घर दे अंदर लै गए ते जाके ना आयशा रज़ी अल्लाह तआला नूं पुछिया आयशा को घर दे अंदर को खान पीन वास्ते कोई शै है ते माँ जी ने पता की फरमाया माँ जी फरमांदे ने कि गिलास दूध दा हैगा ते ओ तुसी आप पी लो या अपने यार नूं पिला दियो एक दूध दा गिलास है ते अल्लाह दे महबूब अली सलातु सलाम ने फरमाया अबू हुरैरा यार फड़ दूध दा गिलास है ये पीना नहीं है इंज कर जिहड़े असहाबे सुफा बेचारे गरीब उत्थे बैठे ने ना उन्हां नूं भी बुला लो उन्हां नूं भी बुलाया गया वह तकरीबन कमो पे 70 दे करीब सन एक अल्लाह दे पैगंबर हो गए एक अबू हुरैरा हो गया और असहाबे सुफा वाले सारे हो गए अब वेखे अल्लाह दे नबी दे स्टूडेंट आ रहे ने सुभान अल्लाह स्टूडेंट अल्लाह दे पैगंबर दे ओए मेरे पैगंबर दे तुलाबा मेरे पैगंबर दी जवाब मेरे पैगंबर दे शागिर्द हाय इत्थे लोग फखर करदे ने मौलाना मेरा फला उस्ताद है ओ यार तेरा मुबारक होए कोई कहेगा मेरा फला उस्ताद है ओ यार तेरा मुबारक होए कोई कहेगा मेरा फला उस्ताद है ओ यार तेरा मुबारक होए मगर इस तू बड़ी क्या मुबारक है जिंदा उस्ताद ही आमिना दा लाल मुहम्मद होए इस तू बड़ा कौन मुबारक बाद दा हकदार होएगा इस तू बड़ा कौन मुबारक दा मुस्तहिक होएगा जिंदा इमाम जिंदा उस्ताद आमिना दा लाल और अल्लाह जुल जलाल ने एहो जा पुत्र किसी मां नु अता ही कोई नहीं कीता जेड़ा अल्लाह ने आमिना दे लाल अली सलातु सलाम नु इतनी शान दे के कायनात अंदर मबऊस फरमाया फरमा बुलाओ मेरे तलबा मेरे स्टूडेंट नु तलाम जियारे ने अल्लाह दे पैगंबर दे आके लैन दे अंदर खड़े हो गए बेचारे आके लैन अंदर खड़े हो गए अल्लाह दे नबी फरमांदे ने अबू हुरैरा यार इंज कर सज्जी साइड तू काम शुरू कर दे ओ भाई हर चंगा काम बंदे नु सज्जी साइड तू शुरू करना चाहिए सलाम करो सज्जे हाथ नाल रोटी खाओ सज्जे हाथ नाल मेरे मोहतरम भाईओ सोना है सज्जी करवट ते सोना है मस्जिद अंदर दाखिल होना है पहले सज्जा पे यानी हर चंगा काम बंदे नु दाई तरफ ही शुरू करना चाहिए नबी पाक सल्लम ने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया अबू हुरैरा यार सज्जी साइड तू राइट साइड तू काम शुरू कर दे और इन्होंने दूध पिलाना शुरू कर दे अल्लाह जानता नबी पाक सल्लम वेख रहे ने सारा मंजर सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने फरमांदे ने मैं ते अपनी टेंशन च पै गया मैं कह एक गिलास ते पीन वाले वह भी 70 आ गए हजे मैं आप बड़ा भुखा वा हो सकता जी अल्लाह दे नबी ने पीना होए ते एडा गिलास एडे बंदियां नूं पूरा आ जाएगा लेकिन यकीन और तवक्कल है कि ना जाने आज कोई अल्लाह मौजज़ा ही बना दे और अल्लाह ने बनाया और अल्लाह ने ऐसा ही किया
राइट साइड तू काम शुरू कर दिता, दूध पींदे जा रहे ने, पीरे जा रहे मेरे मोहतरम भाईओ, 70 तोला बा ने असहाबे सुफा ने भी दूध पी लिया। अब नबी पाक ने हुक्मन किया, अबू हुरैरा तू दूध पी। सईदना अबू हुरैरा ने दूध पीता, फिर नबी पाक ने फरमाया होर पी, सहाबी ने होर पी लिया अबू हुरैरा ने। फिर नबी पाक ने तीसरी मरतबा किया, ओए अबू हुरैरा और दूध पी। अबू हुरैरा कहने लगा मैं इन्ना रज रज के पी लिया, मेनू खतरा हो गया मेरे पोरियां दे जरिए दूध बाहर ही ना निकल आए, ते मैं दूध वाल भी वेखण दिया वा, अल्लाह जानदा इंज दा इंज दूध पिया जिवें पहले गिलास दे अंदर पिया सी। अल्लाह ने बरकत पा दी है। ओ मेरे मोहतरम भाइयों, और देखिए अल्लाह की कसम है, मजे की बात है, अहले उलमा दा तो इत्राम भी साबित होता है, तुलाबा की कदर मंजलत भी साबित होती है। पहले दुध 70 सहाबा ने पीता, फिर अबू हुरैरा ने पीता, 70 ते एक 72, जिथे 72 तुलाबा दे होंठ लगे, उस तू बाद जाके आमिना दे लाल ने अपने गुलाबी होंठ रख के दुध पीता। नबी पाक ने कौम नु दस्या, कायनात दे लोगो, कुरान पढ़न वाले बच्चे दी अजमत दा कोई मुकाबला नहीं कर सकता। कुरान पढ़ने वाले तुलाबा दी अजमत दा कोई मुकाबला, और ये वो लोग ने जिन्ना दे पैरा थले अल्लाह अपनी रहमत दे फरिश्तियां दे परां नु बिछा देंदा है। आओ मेरे मोहतरम भाइयो, तवज्जो करना, गौर करना, इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दे सहाबा दे बारे अल्लाह दा कुरान ऐलान करदा है। मालिक कायनात ने फरमाया उलाइकल लजी नमतहन अल्लाह कुलूबहुम لهم مغفرة وأجر عظيم। मैं ते मोहब्बत की गल करना चाहना, तवज्जो करना, नबी दे की यार नहीं, नबी दे सारे यार प्यार वाले, नबी दे सारे यार इज्जत वाले, ते करन वाले ने अखीर कर दी के सारे यार और नबी दे प्यारे, सारे यार नबी दे प्यारे, ते कोई नहीं उन यारा वर्गा, ना इस धरती पैदा कीता उन सोने यारा वर शान नबी दे यारा दी, इको यार हजारां वर्गा। आओ कायनात दे लोगों, अल्लाह दा कुरान बोलिया फरमाया उलाइकल लजी नमतहन अल्लाह, अल्लाह ने इन्ना सारा नेमतियां लिया। और आखिरी गल तवज्जो करना, सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला कौन ने, ओ मेरे मोहतरम भाईओ, एक दफा अल्लाह दे पैगंबर को लाए ते जारो कितार रो लागे, तवज्जो करना आखिरी गल है, जारो कितार रो रहे ने, अल्लाह दे नबी ने नबूवत वाली नजर नाल वेख्या, पर मैं यार खैर क्यों परेशान है, अर्जा कर लगा अल्लाह दे नबी जी, अज मेनू जमन वाली मेरी मां है, मेरी मां मेरे वास्ते काबिले तराम है, काबिले तौकीर है, काबिले ताजीम है, अल्लाह दे नबी जी मेरी मां ने मेनू ते बुरा भला कह, तुहानू भी अज कह दिता है, ते दिल बड़ा गमजदा, दिल बड़ा गमगीन परेशान है, अल्लाह दे नबी जी मेरियां हजार जाना तुहाडे ते कुर्बान है, मेरी मां ने तुहाडी गुस्ताखी कीती है, ते अल्लाह दे नबी फरमांदे ने यार खैर है, तेरी मां है, तेन जमन वाली है, ओनू कुछ ना कही, उफ तक ना कही, ओ यार तेरी मां ने अगर मेरी गुस्ताखी कीती है, ते मैं अल्लाह दा पैगंबर ओनू माफ करना, दरगुजर करना, कोई बात नहीं है। ते अबू हुरैरा कहन लगे अल्लाह दे नबी इंज नहीं है, मेरे प्यारे नबी जी दुआ फरमाओ मेरी मां वास्ते, अल्लाह मेरी मां नू सलाम अता कर दे, अल्लाह मेरी मां नू सलाम दा दाखला अता कर दे, मैं बड़ा परेशान हाँ, अपनी मां की तरफों बड़ा परेशान होना वा, और मेरे दिल की तमन्ना आरजू वे है, या अल्लाह केड़ा वक्त आए मेरी मां मेरे पैगंबर दा कलमा पढ़ेगा और दायरा इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाएगा। अल्लाह दे नबी ने
पर मैं बुरा रहा है। आ यार दुआ आप करने आते तो भी तू मेरा अल्लाह देगा। आ जा तू भी हाथ झुक दे मैं भी हाथ झुकना। ओ यार एक यारे ते एक नबियां दा सरदार है दोनों ने हाथ झुक लेंगे ते आसमान वल चेहरा कीता अल्लाह दे पैगंबर ने ते नाम लेके दुआ फरमाईंगे कायनात या रब्बा बुरहरा दी मां नूं इस्लाम दे देंगे अल्लाह बुरहरा दी मां नूं हिदायत दे देंगे। ते बुरहरा फरमांदे ने जब अल्लाह दे नबी ने मेरा नाम लिया और मेरे नाम दे नाल मेरी मां दा हवाला दिता अल्लाह नूं अल्लाह बुरहरा दी मां नूं इस्लाम दे देंगे ते मैनूं उत्ते यकीन हो गया अल्लाह नबी दी दुआ नूं कदी रद्द नहीं करेगा कदी खाली नहीं मोड़ेगा अल्लाह मेरे पैगंबर दे हद्दां नूं। कायनात दे लोगों दुआ मुकम्मल हुई ते बुरहरा ने दौड़ लगा दी तीन ते दौड़दा दौड़दा अपनी मां वल जा रहा है। अल्लाहू अकबर कबीरा अगे वेगिया ते दरवाजा बंद है अल्लाहू अकबर कबीरा दरवाजे नूं दस्तक दित्ती है अबू हुरैरा दी मां निकली है और अबू हुरैरा फरमांदे ने मेरी मां ने गुस्ल कीता है ते मैं अपनी मां नूं कि अम्मा खैर है अज गुस्ल कीता है ते मां कहंदी बेटा सारियां गल्लां छड आमिना दे लाल को लेके जा कलमा पढ़ा ते मुसलमान कर देंगे। और मेरे मोहतरम भाईओ ये कौन है ये अबू हुरैरा जिहड़ा मां दा दर्द लेके है अल्लाह दे पैगंबर मुल के आए है जिहड़ा दुआ दी दरखास्त करदा है अपनी मां दे हवाले नाल अल्लाह दे पैगंबर दे सामने है। ओ यारो कितना फिक्रमंद है अबू हुरैरा अपनी मां दे हवाले नाल है। नौजवानो अगर ओई नबी दा यार अपनी मां नाल प्यार करदा है तुसी भी अपनी अम्मां नाल प्यार करिया करो। सैयदना अबू हुरैरा नबी दी हदीस नाल बड़ा प्यार करदा है तुसी भी नबी दी हदीस नाल प्यार करिया करो। ते सैयदना अबू हुरैरा जब आखरी वक्त दुनिया छड के जा रहे ने सहाबा आए ते आके वेख्या अबू हुरैरा जर पाई ते लेटे आए ते जारो कितार रोई जा रहे है पुछन वाले ने पुछया अबू हुरैरा खैर है यार मौत दे डर दी वजह नाल ते नहीं रो रहा। नहीं नहीं मैं ता नहीं मैं ते ता रो रहा वांग के खर्चा कम है ते सफर लंबा है खर्चा कम है ते सफर बड़ा तवील है ज्यादे राह कम है ते आखरत बहुत बड़ी है ऐसी फिक्र बना। सैयदना अबू हुरैरा वाली इंशाल्लाह जब साडे अंदर ऐ फिक्र आ जाएगी इंशाल्लाह अल्लाह साडा ईमानी टेंपरेचर भी वधा देगा। ऐ फिक्र आ गई इंशाल्लाह आखरत भी बेहतर हो जाएगी। ऐ फिक्र आ गई नबी दी हदीस वाली इंशाल्लाह ईमान कामल हो जाएगा। जब ऐ फिक्र आ गई इंशाल्लाह अल्लाह दुनिया आखरत भी बेहतर कर देगा। मैं इन्हीं अल्फाज से अपनी बात इख्तिताम करना दुआ गो हां अल्लाह ताला से ईमान के अंदर जो कुछ बयान किया अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दुआ बना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।